यही थी कि उन्हें जमीन मिल जाए। आखिर कब तक पेड़ की पत्तियां खा खा कर गुजारा करना पड़ेगा। अरे हम भी तो इंसान हैं, अब नहीं खाया जाता है ये सब। जमीन नहीं है तो जमीन की अहमियत पता चल रही है। रोजाना टपके में सोना, सुबह उठकर जो मिल गया खा पी लेना। जिंदगी तो नरक से भी बदतर हो गई है। ना जाने कब हम लोगों पर किसी की रहम की नजर पड़ेगी। हमारे खुद के हाथ में तो कुछ है नहीं, अब तो बस भगवान ही कोई चमत्कार कर सकते हैं। सभी लोग बेचारे भगवान से आस लगाए बैठे थे। ऐसे ही सब जारी था। धीरे धीरे लोगों का उस जगह में दिल लगना शुरू सा हुआ था कि तभी एक रात फिर से भारी तूफान और बारिश आई। मोहन जी देखो तो जरा, हमारा घर तो सारा खराब हो गया, अब हम क्या करें। माँ मुझे बहुत ज्यादा डर लग रहा है। माँ देखो तुम लोग ज्यादा डरो नहीं, सब कुछ ठीक हो जाएगा। हाँ हाँ डरो नहीं। अरे अब क्या ही ठीक होगा मोहन बेटा, लगता है कि आज जिंदगी का आखिरी दिन है। मन तो कर रहा है कि इस बाढ़ के पानी में ही कूद कर मर जाओ। ऐसी जिंदगी से तो ना होना अच्छा है। चुप कर सुचित्रा, बेकार की बात मत कर, हिम्मत रख। सभी ने ऐसे ही हिम्मत से रात से सुबह तक का सफर तय किया। सुबह में बारिश तो मंदी हो गई, लेकिन सभी के घर बर्बाद हो चुके थे। सभी के हौसले पस्त थे कि तभी तो अभी हम एक नदी के ऊपर से उड़ रहे हैं। यहाँ काफी पेड़ भी हैं और देखने से नहीं लगता कि कोई यहाँ रहता होगा, या शायद मुझे किसी की आवाज आ रही है। लगता है कि यहाँ कोई है। अचानक ही एक न्यूज वालों का हेलीकॉप्टर गांव वालों के ऊपर से उड़ा। उसे देखकर सभी ने मदद के लिए चिल्लाना शुरू कर दिया, जिसकी वजह से वो सभी नजर में आ गए। अब शायद हम लोगों को जमीन मिल जाएगी। हम यहाँ हैं, हमारी मदद करो। ये क्या, यहाँ देखिए, यहाँ तो लोग फंसे हुए हैं, चलिए इनकी मदद करते हैं। न्यूज गर्ल ने उन्हें लाइव दिखाया, जिसकी वजह से उन्हें देखने वाले लोगों ने सरकार से उन लोगों को बचाने पर दबाव दिया। कुछ ही देर बाद रेस्क्यू हेलीकॉप्टर आया, जो उन सभी को उड़ाकर जमीन पर ले गया। सभी लोग उन लोगों के पेड़ घर देखकर हैरान थे। बिना जमीन के गांव के लोगों ने जिंदगी से हारे हुए काफी लोगों को जीने की उम्मीद दी। अब बिना जमीन के गांव के लोगों के पास भी जमीन थी और अपना घर भी था, और अब सब कुछ सही हो चुका था। सरकार ने उनके सभी हालातों को देखकर उनकी मदद